हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे जेडॉक्स कफ सिरप का यूज किन किन कंडीशनों में हम करते हैं। तो ये जानते हैं जेडॉक्स कफ सिरप का यूज खांसी हो जाने पर या सूखा खांसी हो जाने पर या गले में खराश हो जाने पर, सर्दी हो जाने पर हम इसका यूज करते हैं। इसमें डेक्सोमेथोर्फेन 10 mg एंड क्लोरोफेनामाइन 2 mg रहता है, जिसका एडल्ट डोज रहता है 10 ml। 2 से 3 बार हम इसे दे सकते हैं एंड जूनियर बच्चों के लिए 4 से 5 ml इसे हम दे सकते हैं। बिना किसी डॉक्टर की सलाह के कोई भी मेडिसिन यूज ना करें। ऐसा ही वीडियो देखने के लिए आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।